दोस्तों, क्या आप भी मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें आपका साउंड नहीं आता है, सिस्टम साउंड या माइक्रोफोन साउंड जो आप बोलते हैं वो उस पे वीडियो में रिकॉर्ड नहीं होता है, तो आपको सबसे आसान तरीका बताएंगे जिससे आप वीडियो रिकॉर्ड में आपका साउंड आएगा। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अपने मोबाइल में इस प्रकार का आपको कोई भी फ़ोन होगा, ऊपर से आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है। करने के बाद यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डर आप देख सकते हैं यहाँ पे है। इस पर आपको थोड़ा 1-2 सेकंड आपको दबा के रखना है। रखने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन है, ऊपर आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। करने के बाद फिर यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ से आप देख सकते हैं वीडियो क्वालिटी, ऊपर आप देख सकते हैं, यहाँ से वीडियो क्वालिटी भी आप बदल सकते हैं। और नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ध्यान देना है साउंड सोर्स, यहाँ पे देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं 3 ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पहला म्यूट है, इस पर आपको क्लिक करने के बाद जो भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे कुछ भी आपको साउंड उसमें वीडियो में नहीं आएगा। आप जान गए। यहाँ पे माइक है, माइक पर क्लिक करने के बाद जो भी आप रिकॉर्ड करने के चालू करने के बाद आप जो भी बोलेंगे कुछ भी यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिस्टम साउंड, इससे आप जब भी गेम खेलते हैं तो उसमें आपका जो साउंड आता है, आपको इस पर क्लिक करने के बाद वीडियो रिकॉर्ड में आपका वो साउंड आ जाएगा। इस प्रकार से आप समझ गए होंगे वीडियो में कैसे साउंड लाना है। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में।